हेलो फ्रेंड्स, कुछ कमेंट्स आए हुए थे राजस्थान एलडीसी टाइपिंग से रिलेटेड, तो उसी बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा मैसेज, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और इसके अलावा जो भी आपका एग्जाम होता है उसके रिगार्डिंग आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है या फिर मुझे इंस्टाग्राम पर आप पर्सनल मैसेज कर सकते हो। तो राजस्थान एलडीसी टाइपिंग से रिलेटेड हम लोग बात करने वाले हैं। जैसा कि आप देख पाओगे ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन था लिपिक ग्रेड 2 कनिष्ठ सहायक पदों पर भर्ती हेतु। ठीक है, तो आपका फेज 1 एग्जामिनेशन अभी हो चुका है और आपका होने जा रहा है अभी फेज 2 एग्जामिनेशन। तो फेज 2 एग्जामिनेशन के बारे में ही हम लोग यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। किस टाइप का आपका एग्जामिनेशन होगा, कंप्यूटर पे जो टेस्ट होगा आपका वो किस टाइप से होगा, वो डिटेल में हम लोग यहाँ पे देखने वाले। ठीक है, तो हम लोग आ जाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर और जैसे कि आप देख पाओगे यहाँ पे आपके एडमिट कार्ड्स जारी हो जाएंगे फेज 2 के लिए, जो कि आपको आने वाले समय में देखने को मिलेंगे इन द मंथ ऑफ अगस्त के लास्ट वीक तक। ठीक है, और यहाँ पे हम लोग जो है ये आप देख पाओगे डायरेक्ट जॉइंट रिक्रूटमेंट ऑफ क्लर्क ग्रेड 2 जूनियर असिस्टेंट एग्जाम 2018 के लिए है। अभी आपका फेज 2 एग्जामिनेशन होगा वो किस तरीके से होगा वही हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो जैसे कि आप देख पाओगे ये ऑफिशियल नोटिस आया हुआ था 23 जुलाई 2019 को बोर्ड द्वारा लिपिक ग्रेड 2 कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती हेतु 2018 के द्वितीय चरण यानी फेज 2 एग्जामिनेशन जो है आपका 3/9 यानी 3 सितंबर 2019 को आपका एग्जामिनेशन होगा, जो कि चलेगा आपका 6 सितंबर 2019 तक, 3 सितंबर से लेके 6 सितंबर के बीच में। तो इसकी रिव्यू वीडियो भी हम लोग बनाएंगे कि 3 सितंबर का जो आपका फेज 2 का एग्जामिनेशन है कैंडिडेट्स का कैसा रहा, उसके बारे में भी हम लोग आगे आने वाले वीडियोस में डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अभी हम लोग देखेंगे कि आपकी कौन कौन सी टेस्ट होने जा रही है, बट उससे पहले कुछ पॉइंट्स के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे कहा गया है कि सामान्य वर्ग यानी जनरल कैटेगरी के और ओबीसी के क्रीमी लेयर जो कैंडिडेट होंगे उनको यहाँ पे 450 रुपए यानी 450 रुपए उनको जो है पे करना होगा बिफोर अपीयरिंग इन द फेज 2 एग्जामिनेशन। तो फेज 2 एग्जामिनेशन के पहले आपको यहाँ पे 450 रुपीज जमा करना होगा। वो किस तरीके से करना होगा उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। बट यहाँ पे जनरल कैटेगरी के और ओबीसी क्रीमी लेयर कैंडिडेट को यहाँ पे 450 रुपीज पे करना होगा बोर्ड को। और इसके अलावा अन्य पिछड़ा वर्ग या फिर अति पिछड़ा वर्ग के नॉन क्रिमिनल कैंडिडेट को 350 रुपीज पे करना होगा। और राजस्थान के अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों को 250 रुपीज यहाँ पे करना होगा लिपिक ग्रेड 2 कनिष्ठ सहायक के फेज 2 एग्जामिनेशन में अपीयर्ड होने के लिए। ठीक है, तो ये आपको क्लियर है कि आपको 450, 350 और 250 रुपीज जो है अलग अलग कैटेगरी के कैंडिडेट को यहाँ पे करना होगा। ठीक है, वो किस तरीके से करना है आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जाना होगा और वहीं पे आपको जो है लिंक ओपन होती हुई यहाँ पे देखने को मिलेगी, जो भी आपको अमाउंट जो है वो पे करना है। इसके बारे में भी हम लोग आने वाले वीडियोस में बात करेंगे, बट अभी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि आपका एग्जामिनेशन किस टाइप से होने जा रहा है। तो यहाँ पे 3 सितंबर से लेके 6 सितंबर तक कंप्यूटर पर आपका जो है हिंदी अंग्रेजी का टेस्ट होगा और जिसमें आपको दक्षता परीक्षण यानी कंप्यूटर लिटरेसी कह लीजिए इसको या फिर कंप्यूटर एफिशिएंसी कह लीजिए, कंप्यूटर अवेयरनेस कह लीजिए, ये आपका टेस्ट होगा। ये किस तरीके से होगा अगर आपको ज़्यादा इसके बारे में नहीं डिटेल पता है तो इसके बारे में मैंने काफ़ी सारे वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। MS वर्ड, MS पावरपॉइंट 2007। ठीक है, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि MS 2007 वर्जन पर आपका जो है कंप्यूटर दक्षता परीक्षण यानी कंप्यूटर अवेयरनेस टेस्ट यानी आपका एफिशिएंसी टेस्ट लिया जाएगा। ठीक है, तो इस बारे में हम लोग आगे आने वाले वीडियो में बात करेंगे। आपके कमेंट्स होंगे तो नीचे आ जाना है हम लोग और नीचे आएंगे और डिटेल में हम लोग देखेंगे कि किस तरीके का आपका जो है टेस्ट होगा। तो यहाँ पे सब्जेक्ट दिया हुआ है हिंदी टंकन गति परीक्षण यानी हिंदी का टाइपिंग टेस्ट होगा आपका, जिसके लिए आपको 10 मिनट का समय दिया जाएगा, जिसके लिए आपको 25 अंक यहाँ पे दिए गए हैं मैक्सिमम। और यहाँ पे आपको क्वालिफाई करने के लिए 9 नंबर यहाँ पे लेके आना है यानी 9 नंबर आपको यहाँ पे लेके आना है। उसी तरीके से यहाँ पे अंग्रेजी टंकन गति परीक्षण यानी इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट का आपका टेस्ट होगा, जिसके लिए आपको 10 मिनट का समय दिया जाएगा। 25 नंबर जो है मैक्सिमम होंगे और 9 नंबर आपको लेके आना है अगर आपको क्वालिफाई करना है टेस्ट। तो हिंदी दक्षता परीक्षण, हिंदी दक्षता परीक्षण और अंग्रेजी दक्षता परीक्षण यहाँ पे दिया गया है। इसमें होता क्या है, MS वर्ड, MS पावर पॉइंट पर आपको जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। वर्ड में होता है सब कुछ चीज़ें और आपको वहाँ पे जो है बॉर्डर किस तरीके से लगाना है, टेक्स्ट को किस तरीके से चेंज करना है, उसका फॉन्ट चेंज करना हो गया, उसको जो है बोल्ड करना है, इटैलिक करना है, अंडरलाइन करना है, पेज को जो है बॉर्डर देना है, बॉक्स किस तरीके से करना है या फिर आपको कुछ टेबल बनाना है। इस तरीके के क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। आने वाले समय में हम लोग इसके ऊपर वीडियोस बनाएंगे अगर आपके कमेंट्स होंगे तो। ठीक है, आपको इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लेना है, वहाँ पर आप मुझे मैसेज कर सकते हो।
तो यहाँ पे आपको 10 मिनट का समय दिया जाएगा और यहाँ पे भी आपको 9 नंबर जो है वो क्वालिफाइंग मार्क्स होंगे। नेक्स्ट अगर बात करेंगे स्पीड टेस्ट की, तो दोनों भाषाओं में यानी हिंदी एवं अंग्रेजी में आपको जो है 25 अंकों का होगा और 10 मिनट का आपको समय दिया जाएगा। 9 नंबर आपको मिनिमम यहाँ पे लेके आना है। इसी तरीके से आपको जो है यहाँ पे मार्किंग सिस्टम दी गई है। 0.05 नंबर आपको दिए जाएंगे अंग्रेजी के लिए और 0.0625 नंबर यहाँ पे निर्धारित किए गए हिंदी में प्रत्येक सही शब्द के लिए। यहाँ पे गलत शब्द किसको कहा जाएगा उसके बारे में डिटेल दिया गया है। आई होप आपको पता ही होगा ये। यहाँ पे हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं। दक्षता परीक्षण यानी कंप्यूटर एफिशिएंसी टेस्ट जो होता है यहाँ पे MS वर्ड 2007 में दोनों भाषाओं में यानी हिंदी एवं अंग्रेजी में कराई जाएगी, जिसमें पैराग्राफ होगा, टेबल से संबंधित यहाँ पे प्रश्न दिए जाएंगे और इस बारे में हम लोग आगे आने वाले वीडियोस में जो है बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग बात नहीं करने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एफिशिएंसी टेस्ट का एक वीडियो लेके आएंगे जिसमें हम लोग पैराग्राफ, पेजिंग, हेडर, फुटर क्या होता है, फॉन्ट किस तरीके से होता है, बैकग्राउंड किस तरीके से चेंज करना है, टेबल किस तरीके से इंसर्ट करना है, बॉर्डर स्पेसिंग किस तरीके से देना है, फाइंड किस तरीके से करना है, रिप्लेस किस तरीके से करना है, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। अगर आप ये टॉपिक अगर सर्च करोगे और चैनल नेम अगर आप डाल दोगे तो आपको ये सारे वीडियोस मिल जाएंगे, बट फिर भी आपके लिए एक अलग से वीडियो में लेके आऊँगा। नीचे आएंगे हम लोग और यहाँ पे जैसे कि आप देख पाओगे दक्षता परीक्षण के दौरान कंप्यूटर की कट, कॉपी, पेस्ट, राइट माउस क्लिक सभी फंक्शन की के अलावा सभी कीज कार्य करेगी। तो यहाँ पे जो एफिशिएंसी टेस्ट होगा आपका उसमें सारी कीज काम करेगी, बट आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें आपकी कुछ कीज जो है वो लॉक हो जाएगी। जैसा कि अगर आप कोई टाइप करते हो वर्ड, ठीक है, अगर वो वर्ड अगर गलत हो गया तो आप उसको चेंज कर सकते हो यानी आप बैक स्पेस यूज कर सकते हो, बट एक बार ही आपने स्पेस बार को यूज कर लिया या फिर इंटर की आपने यूज कर लिया तो आप जो है बैक नहीं जा पाओगे। ठीक है, तो यानी विद इन अ वर्ड, यानी अगर आप मान लेते हैं अगर ये फॉर्मेटिंग वर्ड जो है इसको टाइप कर रहे हो और ये टाइप करते करते अगर आपको कुछ मिस्टेक हो जाती हो तो आप बैक जा सकते हो। ठीक है, बट एक बार ही आपने ये वर्ड पूरा का पूरा टाइप कर लिए हो और स्पेस बार का यूज करके आगे बढ़ चुके हो तो आप जो है इस वर्ड को जो है वो चेंज नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो स्पेस बार का यूज करने के पहले आपको उस वर्ड को जो है करेक्ट कर लेना है। तो इसी बारे में कुछ और डिटेल्स हम लोग देख लेते हैं। नीचे आएंगे हम लोग और यहाँ पे देवलिस 010 फॉन्ट यहाँ पे दिया गया है। ये फॉन्ट अभी आपके पास में नहीं होगा तो इसको आपको कॉपी कर लेना है और यहाँ पे आप जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, जैसे कि मैं भी दिखा देता हूँ कि मेरे पास में भी शायद से ये फॉन्ट नहीं होगा तो आपको ये जो है डाउनलोड कर लेना है। गूगल पर आपको सर्च करना है, किस तरीके से करना है वो भी हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको वर्ड ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको डाल देना है जो भी हमने कॉपी किए थे वो वर्ड। तो यहाँ पे नहीं है, मेरे पास में वो फॉन्ट अवेलेबल नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे इसको गूगल में हम लोग डाल देंगे और जिस तरीके से आप देख पाओगे फॉन्ट बस इतना ही डाल देना है तो आपको जो है कोई ना कोई लिंक मिल ही जाएगी। ठीक है, सबसे पहले मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। हम लोग इसको फिर से ओपन करेंगे थोड़ी देर बाद। तो यहाँ पे हिंदी फॉन्ट दिया गया है तो हम लोग ये वेबसाइट ओपन कर लेंगे। इसके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा और यहाँ पे डाउनलोड लिंक दी गई है, जिप फाइल होगी ये, तो हम लोग इसको डाउनलोड करेंगे। तो जैसे कि आप देख पाओगे कि ये फाइल जो है वो डाउनलोड हो चुकी है। राइट क्लिक करके शो इन फोल्डर करेंगे और शो इन फोल्डर करने के बाद जैसे कि आप देख पाओगे ये फाइल आ चुकी है। तो इस जिप फोल्डर को आपको राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करने के बाद में एक्सट्रैक्ट ऑल पे आपको क्लिक कर देना है और ऑल पे क्लिक करने के बाद में इसको एक्सट्रैक्ट कर देना है। ठीक है, एक्सट्रैक्ट करने के बाद जैसे कि आप देख पाओगे कि ये विंडो ओपन हो जाएगी डाउनलोड में ही और इसको बड़ा कर देते हैं हम लोग और यहाँ पे आपको जो है इसको इंस्टॉल करना है। ठीक है, तो इंस्टॉल आपको इस फाइल को करना है। ठीक है, ये 61 KB का दिखेगा आपको, इसको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करने के बाद में इसको इंस्टॉल पे आपको क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद में ये इंस्टॉल हो चुका है फॉन्ट हमारे पास में, तो हम लोग इसको बैक करेंगे और फिर से हम लोग क्या करेंगे अभी वर्ड ओपन करेंगे। ठीक है, तो जो फॉन्ट कहा गया था उसको हम लोग ने जो है वो डाउनलोड कर ली है, इंस्टॉल कर ली है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है फिर से मैं वो फॉन्ट डालूँगा। तो जैसे कि हमने उस फॉन्ट को डाउनलोड कर लिया था देवलिस 010 को, तो आप जो भी अभी टाइप करोगे तो वो इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, ये हिंदी फॉन्ट है,
इसी फॉन्ट में जो है आपका टेस्ट होने जा रहा है। ठीक है, इसको डाउनलोड करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो या फिर फेसबुक पेज पर आप मैसेज कर सकते हो, बट फेसबुक पेज पर मैं रेयरली मैसेजेस चेक कर रहा हूँ क्योंकि वहाँ पर काफ़ी सारे मैसेजेस आ रहे हैं। तो आपको जो है इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करके मैसेज कर लेना है। ठीक है, तो ये हो चुका है आपका क्लियर कि किस तरीके का आपका जो है फॉन्ट होने वाला है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे, इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। डाउनलोड लिंक पे क्लिक करना है, जिप फाइल होगी उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है, और जो फाइल मैंने आपको बताया है, कौन सी फाइल मैंने आपको बताया है, ये वाली, ठीक है, 61 KB वाली, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं अभी, क्योंकि आपको प्रैक्टिस करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो फॉन्ट दिया गया है उसी फॉन्ट पे आपको प्रैक्टिस करना है। ठीक है, हिंदी कीबोर्ड की बात कर रहे हैं, और इंग्लिश कीबोर्ड जो होगा आपका वो जनरल कीबोर्ड होगा। ठीक है, स्टैंडर्ड कीबोर्ड, जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है स्टैंडर्ड कीबोर्ड होगा आपका, इंग्लिश के लिए एओ, हिंदी के लिए आपको ये फॉन्ट प्रयोग करना होगा। ठीक है, तो स्टैंडर्ड क्या होता है, 101 जो कीबोर्ड होता है आपका, वही आपका स्टैंडर्ड कीबोर्ड होता है इंग्लिश का। नीचे आएंगे हम लोग और यहाँ पे कुछ प्रैक्टिस सेट के बारे में यहाँ पे कहा गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बैक स्पेस उपयोग करने के बारे में, तो यहाँ पे वही कहा गया, अगर आप इंटर या फिर स्पेस बार का उपयोग नहीं करते हो तो आप जो है बैक जा सकते हो, बट एक बार ही आपने इंटर या फिर स्पेस बार का यूज़ कर लिए हो तो आप जो है बैक नहीं जा पाओगे। ठीक है, यहाँ पे लिखा गया है बैक स्पेस काम नहीं करेगा। नीचे हम लोग देखेंगे कि दक्षता परीक्षण में आवश्यकता अनुसार स्पेस बार का उपयोग किया जा सकता है। ठीक है, तो दक्षता परीक्षण जो होगा आपका, यानी कंप्यूटर एफिशिएंसी जो टेस्ट होगा आपका, उसमें सारी कीज जो है वो काम करेगी। ठीक है, नीचे आएंगे हम लोग और यहाँ पे आपका जो माउस होगा वो भी काम करेगा दक्षता टेस्ट में, तो सभी कुछ काम करेगा। और जो आपका कंप्यूटर दक्षता टेस्ट होगा उसके बारे में हम लोग आने वाले समय में वीडियोस बनाए या नहीं बनाए उसके बारे में आपको कमेंट कर देना है। ठीक है, और यहाँ पे आपको प्रैक्टिस टेस्ट दिया गया है, किस तरीके का आपका टेस्ट होगा इसके बारे में यहाँ पे समझा के दिया हुआ है, ये भी आपको एक बार देख लेना है। ये इंग्लिश का है, ये हिंदी का है। ठीक है, तो ड्यूअल विंडो होता है, ये जो विंडो होती है ये 2 भागों में बटी हुई होती है। ऊपर में आपको जो है पैसेज दिखता है और नीचे में आपको जो है उसको टाइप करना होता है। काफ़ी ईजी होता है ये, अगर आपको विंडो देख के अगर आप टाइप कर रहे हो तो ईजी होता है एज़ कम्पेयर टू आपको जब पेपर दिया जाता है तो आपको पेपर को जो है साइड में देखना होता है और कंप्यूटर स्क्रीन पर जो उसको टाइप करना होता है। बट इन दिस केस, यानी इस टाइप के केसेस में जब ड्यूअल विंडो दी जाती है तो उसमें थोड़ा सा आपको आसान हो जाए। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पाओगे कि हिंदी टाइप्ड कंटेंट प्रीव्यू, आपको जो है कुछ इस तरीके का प्रीव्यू देखने को मिलेगा जिसमें आपका रोल नंबर, नेम होगा यहाँ पे, और यहाँ पे आपको कंफर्म कर देना है, उसको सबमिट कर देना है और उसको प्रिंट ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। ठीक है, प्रिंट होगा, आपकी साइन होगी, वो सबमिट हो जाएगा। एक कन्फर्मेशन स्क्रीन भी आएगी, उसके बाद में क्लिक टू अप्रूवल के नाम से नीचे आ जाना है। उसके बाद में आपको दक्षता टेस्ट होगा। ठीक है, हिंदी दक्षता परीक्षण होगा, इसमें आपको हिंदी में पैराग्राफ दिया जाएगा और जो हिंदी में पैराग्राफ दिया जाएगा उसमें आपको कुछ चेंजेस करना होगा। वो चेंजेस क्या होंगे वो हम लोग आने वाले वीडियोस में बात करेंगे। और उसी टाइप से आपका जो है इंग्लिश में भी टेस्ट होगा इफ़िशियंसी का। ठीक है, कंप्यूटर इफ़िशियंसी का, तो उसके बारे में भी हम लोग आने वाले वीडियोस में बात करेंगे। तो कुछ यही इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। राजस्थान लिपिक ग्रेड 2 कनिष्ठ सहायक पदों पर भर्ती हेतु आपका जो फेज 2 एग्जामिनेशन जो होने वाला है उसके रिगार्डिंग ये एक छोटा सा वीडियो था। आने वाले समय में हम लोग और वीडियोज़ बनाएंगे इसी टॉपिक से रिगार्डिंग। आपको बस कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को लाइक कर देना है, और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके आपकी जो पर्सनल क्यूरीज होगी, जो भी आपको प्रॉब्लम होगी, जो भी दिक्कत होगी, तो वहाँ पर आप मुझे मैसेज कर सकते हो। उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। थैंक यू वेरी मच गाइस फॉर वॉचिंग द वीडियो। प्लीज़ लाइक करिए इस वीडियो को, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स तक और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।